भी आपका घर वाले। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरे नए ब्लॉग में आपका स्वागत है। तो देख सकते हो आप लोग किस तरह ये मार्केट में पानी भरा हुआ है। आज इतनी बारिश होने के कारण पूरा मार्केट में हला पानी है। तो देख सकते हो लोग, तो लग रहा है जैसे नहा रहे हैं लोग, इतना ज़्यादा पानी। भाई कमरे से बाहर मत निकल लो, इतनी बारिश बहुत हुई है। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।